नमस्कार, डेली डायरी न्यूज में आप सभी का स्वागत है। उत्तर और पूर्वोत्तर भारत की ओर मानसून बढ़ रहा है। इसी के चलते उत्तर भारत के कई राज्यों में बारिश हुई। हवा में आर्द्रता आने से दिल्ली में धूल भरे मौसम से लोगों को राहत मिली। उधर असम में बाढ़ से स्थिति और खराब हो गई है। इससे 6 जिलों में 4.5 लाख से अधिक लोग प्रभावित हुए हैं। 23 लोगों की अभी तक मौत हो चुकी है। यहाँ बाढ़ से स्थिति लगातार बिगड़ती जा रही है। कल बाढ़ के कारण 5 लोगों को जान गंवानी पड़ी है। एनडीआरएफ की टीमें मौके पर मौजूद है और बचाव कार्य जारी है।